सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो आज आपको मैं बता रहा हूँ, आपको पल्सर 150 20 BS6 में जब चेन ज़्यादा आवाज़ करने लगे तो आपको क्या करना है बता रहा हूँ मैं। 30-40 रुपये का वो सामान आता है, बस उससे ज़्यादा का नहीं। जब आपकी चेन आवाज़ करने लगे, ये ओरिंग वाली चेन लगती है इसमें, जब चेन ज़्यादा आवाज़ करने लगे तो ये रहा वो चेन लॉक। बस आपको चेन लॉक चेंज कर देना है, बस आपको चेन लॉक चेंज कर देना है, बाकी आपकी सारी प्रॉब्लम खत्म। तो 30-40 रुपया के लिए अपना चेन पूरा ख़राब ना करें और चेन हमेशा मेंटेन रखें। शॉर्ट अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए बाय बाय।